दोस्तों आप लोग आईसी में काम करना चाहते हो तो आप लोग आईसी में काम करने के लिए इस पेस्ट का यूज कर सकते हो। ये बहुत ही अच्छा बेस्ट क्वालिटी का पेस्ट है, मैंने इसे यूज करके देखा है, जिसका मॉडल नंबर है RL422S। यहाँ पे ब्रांडिंग इसका देख सकते हो, रिलाइफ कंपनी का। ये बहुत ही अच्छा फ्लैग पेस्ट है, जैसे यहाँ पे देख सकते हो फ्लैग पेस्ट है, बहुत ही बढ़िया पेस्ट है। ये काम बहुत अच्छा करता है। सबसे अच्छा चीज इसमें ये है कि ये जलने के बाद मतलब हीट होने के बाद भी काला नहीं होता, व्हाइट का व्हाइट रहता है। देखते तो देख सकते हो जैसे कि व्हाइट है, कुछ ऐसा। अगर आप लोग ये पेस्ट को यूज करते हो तो यूज करके जरूर बताना कि इस पेस्ट का परफॉर्मेंस कैसा है, अपने कमेंट में राय जरूर बताना।